Alright, hey YouTube, this is your host Pratik Parmar signing in. Welcome back to the channel. आज है 25th of December और it's my first Christmas in Canada and बाहर का जो माहौल है कल रात से बहुत ही स्नोफॉल हो रहा है एंड अभी भी हल्की हल्की स्नोफॉल चालू है और बाहर का जो वेदर है इट्स लाइक पूरा स्नो एंड चारों ओर बर्फ ही बर्फ है। हम लोग अभी बाहर निकले क्रिसमस के लिए कुछ शॉपिंग करने के लिए। आज हम लोगों का प्लान था कि साथ में कुछ बना के कुछ खाना पकाएंगे साथ में, तो वही सामान लेने जा रहे हैं और आप लोगों को दिखाता हूँ मैं यहाँ जो हालत हो गई है। बहुत ही स्नो है चारों ओर। ये देखिए यहाँ से मैं निकला था और स्नो देखिए, ये देखिए इतना स्नो है एंड चारों ओर वाइट ही वाइट। यहाँ पे कोई बाहर दिख भी नहीं रहा और स्नोफॉल भी अभी चालू ही है। बहुत ही केयरफुली नीचे उतरना पड़ रहा है क्योंकि बहुत ही स्नो है। यहाँ पे गाड़ियों की हालत देखिए, ये so this is what we call Christmas in Canada। यहाँ पे क्रिसमस तो है लेकिन कोई दिख नहीं रहा और रोड पे भी आप स्नो देख सकते हैं। इट्स हेवीली स्नो एंड ये देखिए ओ स्नो में जा रहे हैं हम लोग और वॉकवेज की हालत देखिए आप। यहाँ से मैं चल के आया हूँ। आज लग रहा है कि हम लोग सास्काटून में हैं और सस्केचुआन की स्नो आज देख ली है। पीछे देख सकते होगे अभी स्नोफॉल हो रही है, ठंड इतनी नहीं है। पीछे एक गाड़ी है, गाड़ी भी पूरी स्नो से भर चुकी है। ये देखिए all we can see everywhere is just snow and snow, the white dunes all over। और ये घर वाले ने कुछ अच्छा काम किया है, वॉकवे पूरा क्लीन किया है। सो जैसे ही स्नोफॉल होती है, मैंने लास्ट वीडियो में भी डिस्कस किया था, ये घर है उसके सामने का जो भी वॉकवे है वो क्लीन करने की रिस्पॉन्सिबिलिटी वो घर वालों की रहती है। अगर यहाँ पे कोई गिर जाता है तो वो ऑफिशियली वो घर वाले के ऊपर क्लेम कर सकता है। सो हमने 2 ट्रे अंडे की ले ली है अराउंड $9.78 की। अभी हम लोग घर की ओर जा रहे हैं और बीच में बहुत ही स्नो ड्यून्स है तो एंजॉय करेंगे। हम लोग कूदने का प्लान बना रहे हैं और बाहर का वेदर रियली क्रिसमस वाला हो रहा है। सो दिस इज हाउ इट लुक्स क्रिसमस इन सास्काटून। सो अभी मेरे पीछे देखिए बीच तक की स्नो यहाँ पे, ये देखिए और ये है अपने भाई नेविल जिन्होंने अभी अभी SINP फाइल की है। तो
इनके साथ भी हम डिस्कस करेंगे कि क्या क्या प्रोसीजर रहती है एसएनपी के लिए। और पीछे ये है हमारे अक्षय भाई जो कि बारबरीटो चलाते हैं, और ये भाई आज ही आए हैं सास्काटून में, और इनको अभी ठंड फील नहीं हो रही है, सो सब कुछ निकाल के घूम रहे हैं। सो वेलकम टू सास्काटून। अगर आप कनाडा में हो और आपको शूज़ अपने क्लीन करने हो तो कुछ नहीं करना, ऐसे जस्ट पैर अंदर रखिए and this is how we clean our shoes. and सास्काटून में क्रिसमस पे भी स्नो रिमूवल हो ही रहा है, देखिए। सो रात के 11 बज चुके हैं और हम लोग डाउनटाउन आए थे, और आज का पूरा दिन स्नो में निकल गया। कल बॉक्सिंग डे है और मुझे जाना है फ़ोन लेने के लिए। सो कल मैं फ्री में कैसे फ़ोन लेके आता हूँ वो वीडियो देखने के लिए सब्सक्राइब करके रखिए, और मिलते हैं नेक्स्ट व्लॉग में। वहाँ पे मैं आपके साथ शेयर करूँगा कि फ्री में यहाँ पे फ़ोन कैसे मिलता है, वो भी आईफोन। सो दिस इज़ योर होस्ट प्रतीक परमार साइनिंग ऑफ। खुश रहे, आबाद रहे, हंसते रहे, हंसाते रहे, और मेरी इस चैनल को लाइक शेयर सब्सक्राइब करते रहे। मिलते हैं नेक्स्ट व्लॉग में, तब तक के लिए बाय बाय।